जंगल यानी फॉरेस्ट ऐसी जगह जो दूर से देखने में बहुत ही लुभावनी लगती है, बेहद आकर्षक और सुंदर दिखाई प्रतीत होती है, पर पास से उतनी ही खतरनाक और जानलेवा होती है। आज हम जिसके बारे में बात करेंगे वह एक ऐसा जंगल है जो कि आकार में इतना बड़ा है कि हमारे भारत जैसे 2 देश उसमें पूरे के पूरे समा जाएं, और इतना खतरनाक है कि साधारण व्यक्ति की कुछ ही पलों में जान चली जाए। एनाकोंडा जैसे खतरनाक और नायाब जानवरों का घर है ये जंगल। तो अपनी कुर्सी की पेटी बांध दीजिए, हम जा रहे हैं दुनिया के सबसे घने और बड़े वर्षावन में, अमेज़न, साउथ अमेरिका। ये दुनिया का एकमात्र ऐसा जंगल है जो कि साउथ अमेरिका से लेकर ब्राजील, बोलिविया, पेरू, इक्वाडोर, कोलंबिया, वेनेजुएला, गुयाना, सूरीनेम और फ्रेंच गुयाना तक फैला है। ये जंगल इतना विशालकाय है कि इसमें यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड जैसे देश 17 बार समा सकते हैं। इस जंगल में लगभग 400 से 500 अमेरिंडियन आदिवासी मौजूद हैं, जिसमें से लगभग 50 जातियां तो ऐसी हैं जिनका आज तक बाहर की दुनिया से कोई भी किसी भी तरह का कोई संपर्क नहीं हुआ। अमेज़न का इकोसिस्टम इतना मजबूत है कि इसमें लगभग 40,000 से ज़्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां मौजूद हैं। अतः 1300 से ज़्यादा चिड़ियाँ, 3000 से ज़्यादा मछलियाँ, 430 से ज़्यादा अन्य जानवर, लगभग 25 लाख से ज़्यादा कीड़े मकोड़े मौजूद हैं। अमेज़न बहुत सारे मिथ और अंधविश्वासों का गढ़ भी है, जैसे कि माना जाता है यहाँ पर सबसे बड़ा कछुआ पाया जाता है, एनाकोंडा जैसे विशालकाय जीव पाए जाते हैं। पर आज एक ऐसे जीव के बारे में भी बात कर लेते हैं जो कि रियल में पाए जाते हैं अमेज़न के अंदर। अमेज़न के जंगल में एक बेहद खतरनाक मछली पाई जाती है। इस मछली का नाम पिराक्रू है। ये मांस खाने वाली मछली होती है। जो बात इस मछली को और डरावनी बनाती है वो है इस मछली के दांत। इस मछली के सर पर भी दांत होते हैं, इस मछली के मुंह के अंदर भी दांत होते हैं, और इस मछली के जीभ के ऊपर भी दांत पाए जाते हैं। इसीलिए ये बनती है अमेज़न के जानवरों में, खासकर मछलियों में, सबसे भयानक, खतरनाक और जानलेवा मछली। अमेज़न के जंगल का घनत्व तो इतना ज़्यादा है कि यहाँ लगातार वर्षा होने पर भी बारिश की बूंदों को जमीन पर गिरने में लगभग 10 मिनट के आसपास का समय लग जाता है। आप समझ सकते हैं कि ये वर्षावन कितना घना और विशालकाय है। इन बातों को सुनकर आपको पता तो लग ही गया होगा कि अमेज़न का जंगल कितना मिस्टीरियस और फैक्ट से भरा हुआ है। मिस्टीरियस वर्ड मैं यहाँ पर इसलिए यूज़ कर रहा हूँ कि साइंटिस्टों का कहना है कि उन्होंने अमेज़न के जंगल की अब तक 5% भी खोज नहीं की है। इसके अलावा जो चीज़ें मैंने बताई, उसके अलावा 95% बातें ऐसी हैं जो अभी तक हमारे सामने आई ही नहीं हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो बेहद पसंद आई होगी और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़ेंगे और हम नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे।